दोस्तों, इस सफर यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। आज का वीडियो दिवाली के विषय, तो शुरुआत करते हैं। दोस्तों, आपको पता है कि दीपावली बहुत ही नज़दीक आ रही है, तो आज हम उसी के बारे में एक एक्सपेरिमेंट करने वाले हैं। हम क्या करने वाले हैं कि ये जो अभी आपको सीलिंग फैन दिख रहा है, वो हमने आपको दिख रहा है कि हमने खटिये से बांध दिया है यहाँ पे। और दोस्तों, एक बात मैं आपको बता दूं, ये नाइट का सीन है तो थोड़ी बहुत दिक्कत रहेगी वीडियो में, लेकिन हमको क्या है कि नाइट पे ही सीन लगाना था ताकि हम अच्छे से उसका मज़ा उठा सके। तो यहाँ पे ये जो 3 पन्ने दिख रहे हैं आपको, उन तीनों पन्नों पर हमने क्या किया कि एक एक रॉकेट लगा दिया है। आपको दिख रहा होगा। तो दोस्तों, यहाँ पे दिख रहा है ये जो है एक रॉकेट है। अभी हम इस पन्ने को घुमाते हैं और ये रहा दूसरा रॉकेट और ये हमारा तीसरा रॉकेट। तो ऐसे करके हमने 3 रॉकेटों को एक साथ 3 पन्नों में लगा दिया है। और अब हम क्या करने वाले हैं, एक साथ में ही ये तीनों रॉकेट हम जलाने वाले हैं। तो हम देखते हैं कि ये जो पंखे का लोड है वो ये रॉकेट उठा पाता है, यानी कि ये जो एक नॉर्मल दीपावली वाला जो रॉकेट है उसमें कितनी ताकत है वो हम आज चेक करने वाले हैं। तो दोस्तों, समय को न गवाते हुए तो वीडियो को हम आगे बढ़ाते, चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, बहुत ही मज़ा आया यार। ये जो रॉकेट है उनमें तो बहुत सारी ताकत भरी थी यार, पूरे पंखे को उसने घुमा दिया है और बहुत ही अच्छा लगा। और अगर आपको भी अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, और अगर आप हमारे चैनल पर नए मेहमान हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी न भूलें। तो दोस्तों, हम मिलते हैं अगले एक्सपेरिमेंट में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।